हेलो डियर पेरेंट्स, आज आप इस वीडियो में देखेंगे साउंड ऑफ वाउल्स ए। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ग्रुप है ए, डी का ग्रुप है। ए का साउंड आप लोगों को पता है, ए का साउंड होता है ए। ए का साउंड होता है ए। ओके, तो ये हम ए डी ग्रुप पढ़ेंगे। बी ए डी बैड, ब ए ड बैड, डी ए डी डैड, ड ए ड डैड। आप जब बॉल सिखा रहे हैं बच्चों को तो आप बिल्कुल उनके टंग पे ध्यान दीजिए कि वो किस तरीके से बोल रहे हैं। इसमें जो साउंड आ रहा है ए का साउंड आ रहा है, जिसमें आपका माउथ ओपन होगा, टंग थोड़े प्रेशर में आएगा। ठीक है, एल ए डी लैड, ल ए ड लैड, एम ए डी मैड, म ए ड मैड, पी ए डी पैड, प ए ड पैड। नेक्स्ट साउंड है सी ए एन कैन, क ए न कैन। ये ग्रुप है, ए एन का ग्रुप बना हुआ है। एफ ए एन फैन, एम ए एन मैन, पी ए एन पैन, वी ए एन वैन। मैंने पहले वाले वीडियो पे फोनिक साउंड का वीडियो डाला हुआ है, वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी। आप वहाँ से बच्चों को लेटर का साउंड बता सकते हैं कि कौन सा लेटर कौन सा साउंड बोलता है। नेक्स्ट ग्रुप है ए पी, सी ए पी कैट, जी ए पी कैट, एल ए पी लैब, एम ए पी मैप, एन ए पी नैप। ए टी का ग्रुप है, बी ए टी बैट, एफ ए टी फैट, एच ए टी हैट, एम ए टी मैट, आर ए टी रैट। देन जब बच्चा बहुत अच्छे से रीड करना सीख जाएगा, साउंड ऑफ वाउल्स ए को है वो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस में ले आया है बोलने में, जैसे कैट, मैट, हैट, रैट, फैट। तो इस तरीके से आप उन्हें प्रैक्टिस कराइए। देन आप उन्हें कुछ एक्टिविटी वर्कशीट दीजिए जिसमें बच्चे लिखेंगे। जैसे यहाँ पे मैंने कुछ पिक्चर्स ड्रॉ किए हुए हैं एंड ब्लैंक्स है। तो ये किस चीज़ का पिक्चर है? हैट, हैट, एच ए टी हैट, फैन, एफ ए एन फैन। आप बच्चे को बोलिए कि पिक्चर रिकॉग्नाइज करे। वो पिक्चर अगर समझ जाएगा तो वो बहुत अच्छे से साउंड भी समझ जाएगा, वर्ड उसे बहुत अच्छे से पता चलते जाएगा। जैसे ये है बैग, बैग, ब ए ग बैग, तो बी ए जी बैग। कैप, सी ए पी कैप। हैंड, हैंड है। अब ये जो ए एंड डी उनके लिए एक्स्ट्रा हो रहा है, आप उन्हें बताइए एच ए एन डी हैंड। देन मैप, एम ए पी मैप, मैट, एम ए टी मैट। टैप, टी ए पी टैप। पैन, पी ए एन पैन। बैट, बी ए टी बैट। कैट, सी ए टी कैट। तो इस तरीके से आप बच्चों को दे सकते हैं बनाने के लिए। आप पिक्चर के थ्रू उन्हें मैच करना भी दे सकते हैं, मैचिंग दे सकते हैं। बच्चों को मैचिंग बहुत ज़्यादा पसंद है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये 2 बॉक्सेस ब्लैंक है, खाली है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कुछ ऐसे। आप दीजिए बच्चों को घर पे लिखने के लिए, ताकि वो बहुत अच्छे से समझ पाए। सी ए बी कैब, सी ए बी कैब। डी ए डी डैड, D A
तरीके से बच्चों को आप बोलिए कि वो अच्छे से प्रैक्टिस करें। उन्हें ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा आप रीडिंग प्रैक्टिस कराइए इन सब चीज़ों की, क्योंकि जब तक बच्चा लिख कर नहीं देखेगा वो नहीं समझ पाएगा कि वो कौन सा साउंड है, कि कौन सा वर्ड है, कि कौन सा नेम है, किस पिक्चर का क्या नेम है, ये बच्चा नहीं जान पाएगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें राइटिंग प्रैक्टिस, रीडिंग प्रैक्टिस ज़रूर कराएं। यहाँ पे है राइट द राइमिंग वर्ड्स। बैट, बैट, फैट, हैट, मैट। तो बैट, हैट, मैट, फैट, इस तरीके से बच्चा लिखेगा मैप। तो मैप का गैप, लैप, नैप। GAP गैप, LAP lap, and NAP nap. Then fan, fan का fan, can, man, van, fan, तो VAN, van, MAN, man, PAN, pan, पैड। पैड फिर क्या बनेगा इसका सा MAD मैड, LAD लैड, DAD डैड। नेक्स्ट है सर्कल द करेक्ट वर्ड। यहाँ पे मैंने ग्रुप बनाया हुआ है और यहाँ पे वर्ड्स हैं जैसे AD। अब AD का ग्रुप उन्हें सर्कल करना है, जैसे FAN का ग्रुप है, BAD बैड, तो ये क्या हुआ AD वाला ग्रुप है। फिर MAP मैप, AN का ग्रुप, तो CAN कैन, BAD बैट, BAD बैड, तो AN का ग्रुप कौन सा हुआ CAN कैन, AP HAT hat, MAN man, GAP gap. Then AT group, HAT hat. तो लास्ट का वो पकड़ेंगे। तो इस तरीके से आप बच्चों को एक्टिविटी वर्कशीट के साथ आप बच्चों को सिखा सकते हैं। नेक्स्ट है सी द पिक्चर्स एंड टिक द करेक्ट नेम। तो यहाँ पे पिक्चर्स बने हुए हैं, यहाँ पे नेम्स है, उनमें टिक करना है। जैसे ये पैड, MAD मैड, PAD पैड। देन सैड, SAD सैड, LAD लैड, सैड। मैट, CAT कैट, MAT मैट। तो आप इस तरीके से बच्चों को वर्कशीट दीजिए, उन्हें एक्टिविटी कराइए। कोई भी अगर पिक्चर बच्चों को दिख रहा है आप उन्हें उसका साउंड बताइए, फोनिक साउंड पहले आप बच्चों को बताइए ताकि वो पकड़ना सीखे। जैसे ये टैप है, ट टैप, ट का साउंड कौन सा किस में आ रहा है इंग्लिश में, टी का ट, टैप, TAP टैप। बैग, बैग, बैग। और फिर जो भी करेक्ट वर्ड है वहाँ यहाँ पे लिखना है। जैसे PAD पैड, SAD सैड, MAT मैट, TAP टैप एंड BAG बैग। को वीडियो पसंद आई तो प्लीज़